आज हमारे घर के बालकनी में एक प्यारा सा बंदर आया। उसके पास एक छोटी सी बंदरिया थी। हम लोगों ने उसे गन्ना मक्का दिया खाने के लिए। आम दे रहे थे खाने के लिए, लेकिन नहीं खाया। और बगल में बाल्टी, सम्यक बाल्टी में पानी दिए पीने के लिए। अभी तो नहीं पिया है, लेकिन देखा जाए ये पका हुआ आम मेरा लेता है कि नहीं लेता है। हाँ।